अस्सलाम वालेकुम। मैं शबर रहमान वेलकम करना सी केडी भी लोग उम्मीद करना सारे ठीक हो सो, खैरियत नाल हो सो, गुड हो सो। अल्लाह ताला सारे ठीक रखना। अज आए हैं बाहर, बोल्टन पार्क है। अज इस पार्क न की विजिट कराने। ये पार्किंग है जी, कार पार्क है, बहुत बड़ा कार पार्क है। बाकी अगे जुली क्या की दसने हैं। जी कोई वाटर प्लेस है इतना जी, पानी वाली कोई जगह है, उधर जाने रोड क्रॉस दसी रहे जी, रोड क्रॉस करी के जाना पे असी। चलो रोड क्रॉस करने। आवाम तो काफ़ी ज़्यादा है। तो डोर इंटर हो समझी अंदर। My dog. Can you move, Bobby? There's someone there. Sorry. It's all right, thank you. आज इंटर हो गया है अंदर। है जी पार्क है, काफ़ी बंदे हैं पार्क, रियली बिजी। कोई ज़्यादा ख़ास नहीं है, बस बंदे खाना शाना नहीं है इसने नाल आउटिंग हो जानी है, फैमिलीज बही के लंच वगैरह करने। व्यू माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त है जी। कुछ फैमिलीज बैठी हैं, खाना शाना चल ही रहा वा, असा खाई रहे हैं। असल भुख ज़्यादा लगी हुई सी, सो वीडियो नहीं याद ही नहीं रही। चलो नेक्स्ट टाइम। कैंपिंग करी सकने हो, कैंप शैंप लाई सकने हो। ओ कोई फैमिली है, उन्हें कैंप वगैरह लाए हुए हैं। व्यू बड़ा नाइस है जी इतना, वाह ब्यूटीफुल, ज़बरदस्त। इट जाने पहले तो कि दसने ये पानी है, पत्थर, इट जाई क्या ना थोड़ा पानी है ना, साउंड तो की सुनाने हैं। इतों बुन जाने थोड़ी जरा डेंजरस जी जगह है। चलो बुन जाना तो है। नीचे चलते हैं जी, नीचे चलते हैं। It's all right. It's not this scary. तो They need to have one title too. बुन आई गए हैं जी। Yeah, that's rock. That's nice. I don't want to go in the water. My shoes. They're white. It's all right. गोरे जी Mano, you're taking me ये थे याद हो सी टिप्पू ग्राम होनी सी गेम, जरा खेडी नहीं होनी सी, ये उसके सामना कुछ बनाई रहा है। How am I going to get back to it? It's so hot.
जस्ट पानिया ने साउंड पर फोकस करो। तो वीवर 15 साल 16 साल में था, बड़ी काम जगह है, जबरदस्त सुकून आया हुआ था। ठीक है ना, खास तौर पर पानी भी रहा बाकी और काफ़ी जगह थोड़ी दसने तो सारी लाल है। ज़बरदस्त, बहुत खूबसूरत, बड़ी सुकून वाली जगह है। तो तकी सकने बड़ा ज़बरदस्त व्यू है इतना। जेड़े मेरे भैन भरा तकने वाले यूके ने उन्हें की फैसला चाहिए वा इतों जाना बड़ा औखा वा, निकलना नहीं पैसे। चलो कुछ करने दसने बाकी साकी नाल रहे इंशाल्लाह। हूँ वापस जुलने जी अगे कुछ ऐन जगह वो दसने कि पत्थरों चो निकलना बड़ा औखा काम है। सो जाने जाने इतों जासा इधर जासा इधर जासा ये होता पर जाना मैं तको फिर पुजने आ जानी। इस तरह रखी रब्बा बटियां च फसी गया, अल्लाह खैर कर सन। लिकड़ी तो मैं आया वहाँ। चलो मायरा स्टोक ही गई है, मैं तो लिकड़ी आया। निकली आई है, निकली आई है। वाटर एरिया जी जिसनी गल हो रही सी। ब्रिज के ऊपर से जी दिखाते हैं आपको। देखो अच्छा उर्दू तो अपनी मिक्स ही है आज, फिर तो गुजारा करे। थैंक यू। पानी नहीं आवाज सुनो जी, पानी नहीं बस। अच्छा ए साढ़े तकने वाली है जी, थोड़ी देर सौ की दसने लाइन जाई रही है। ये तकरीबन इन्हें गेम ही बनाई हुई है, ये देख सकते हैं जी आप लोग, ये देखें। अच्छा नाल नाल दसे उर्दू भी ठीक है या कोई बनानी चाहिए वीडियो उर्दू ची, या कम है सारे ही ठीक है अपनी जी। सो पूछना है को कि दसे कि अपनी जबाना वीडियो बनानी चाहिए कि उर्दू भी कम चली जा सकती या अपनी भी रखा हाली, ये लाजमी कमेंट करके दसे। वैसे मैं सोची रहा एक बनानी चाहिए। सो नज़ारे तक को जी आज बंदे खाने पीने बैठे हुए हैं। हॉलीडेज ना, हॉलीडेज छुट्टियां। सो यार जगह बड़ी ज़बरदस्त है माशाल्लाह।